हेलो जी, नमस्कार। आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से हेलो उपचार यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। साथियों, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं खांसी को बीमारी को लेकर। जी हाँ दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जो बात करेंगे, जो फार्मूला आपको बताएंगे, वो दोनों तरह की खांसी में काम करेगा। चाहे आपको सूखी खांसी हो या फिर बलगम वाली खांसी हो, दोनों खांसी के अंदर जो फार्मूला बताने वाले हैं, बहुत ही बेस्ट रिजल्ट उसके आने वाले हैं। खांसी वैसे तो ज़्यादातर सभी को होती है मौसम परिवर्तन के दौरान, लेकिन बुज़ुर्गों के, हमारे घर में बुज़ुर्ग होते हैं, उनको ज़्यादा दिक्कत होती है और रात के समय खांसी बहुत ही ज़्यादा आती है। तो हम करते क्या हैं, तरह तरह के सिरप लाते हैं, डॉक्टर के पास इंजेक्शन लगवाते हैं, टेबलेट खाते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप कुछ घरेलू उपाय अपना लिए जाए तो हमें डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती, क्योंकि हमारी जो रसोई घर होता है उसके अंदर सारी दवाइयाँ होती है। वो एक मेडिकल स्टोर होता है, जो हम रसोई के अंदर ही सारी बीमारियों को पहले प्राथमिक तौर पर उसका इलाज कर सकते हैं। तो दोस्तों, खांसी के लिए जो हमें कुछ चीज़ें चाहिए कि जो हमारी रसोई में आसानी से मिल जाएगी, जो दवाइयाँ, जो औषधि हमारी रसोई में नहीं मिलती, वो थोड़ी बहुत आपको मार्केट से बड़ी आसानी से मिल जाएगी। तो खांसी के लिए जो आप फार्मूला बता रहे हैं उसको ध्यान से समझना। अच्छा लगे हो, फ़ायदा करता हो तो इस वीडियो को शेयर और लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो दोस्तों देखिए, हमने यहाँ पर देखिए कुछ सामग्री ली है, जिसके अंदर हमें सबसे पहले लिया काली मिर्च। ये देख सकते हैं काली मिर्च, अभी सभी जानते हो। ये काली मिर्च हमने ली है यहाँ पर 25 ग्राम की मात्रा। क्वांटिटी भी आपको साथ के साथ बताता रहूँगा। काली मिर्च ली हमने 25 ग्राम की मात्रा, और ये ली है छोटी पीपल, ये ली है 15 ग्राम की मात्रा। ठीक है दोस्तों। और तीसरी जो चीज़ ली है वो ली है यवकसार। ये आपको पंसारी से या आयुर्वेदिक स्टोर से आसानी से मिल जाएगा, यवकसार। और उसके बाद लिया है अनार का छिलका, अनार का सूखा हुआ छिलका। ये हमने यहाँ पर 100 ग्राम की मात्रा रखी है। और 200 ग्राम की मात्रा देखिए, ये देखिए गुड़ है हमारा। गुड़ आप सभी जानते हो, सभी के घर में होता है ये गुड़। ये हमने 5 चीज़ें ली है। ठीक है दोस्तों। अभी इसी सामग्रियों को मिला करके छोटी छोटी टेबलेट बनानी है, छोटी छोटी टेबलेट बनानी है। वो टेबलेट कैसे बनेगी, सबसे पहले आपको कोई भी अमाम दस्ता लेना है। मैं यहाँ पर आपको अमाम दस्ते को ही रेफर करूँगा, क्योंकि आयुर्वेद का एक नियम है, मर्दनम गुणवर्धनम। जितनी आप औषधियों को मर्दन करेंगे, रगड़ा लगाएंगे, घोटेंगे, उतने ही उसके अंदर पावर आएगी। इसीलिए आयुर्वेद का एक नियम है, मर्दनम गुणवर्धनम। जितना उसको खरल करेंगे, रगड़ा लगाएंगे, घोटेंगे, उतनी ही उसके अंदर पावर आएगी। ठीक है दोस्तों। सबसे पहले हमें करना क्या है, हमारे पास लोहे का अमाम दस्ता है, ये अनार के सूखे हुए छिलके हैं, इनको इसके अंदर डाल करके बिल्कुल बारीक इसकी कुटाई कर लेनी है, इस प्रकार से। अभी देखना, हमने इनका बिल्कुल बारीक पाउडर कर दिया है। थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगेगा, लेकिन जो फार्मूला बनेगा वो बहुत ही ज़बरदस्त बनने वाला है। अनार का छिलका देखिए हमने बिल्कुल बारीक कर दिया है। अभी बारी है जो अगली सामग्री है, काली मिर्च और छोटी पीपल को कुटाई करने की। ये भी इसके अंदर ही डाल करके सारी औषधियाँ बिल्कुल बारीक महीन पाउडर कर देते हैं, तभी इसकी अच्छे से गोलियाँ बन पाएगी। ये यवकसार भी इसके अंदर ही डालकर कुटाई कर देते हैं। अभी देखना, जो काली मिर्च थी, छोटी पीपल थी और यवकसार था, उसका भी हमने बिल्कुल महीन पाउडर कर लिया है। ठीक है दोस्तों। ये देखिए 4 चीज़ का हमने बिल्कुल कूट कर महीन पाउडर कर लिया है, जिसमें अनार का छिलका, काली मिर्च, छोटी पीपल और यवकसार। ठीक है, इसको साइड में रख देते हैं। अभी बारी है गुड़ की, गुड़ को भी इसके अंदर ही कूट देते हैं। ये देखिए, जब हम गुड़ को कूटेंगे तो इस प्रकार से मल्लम टाइप में ये हो जाएगा। थोड़ा सा इसमें हम पानी, अगर गुड़ सख्त हो ना तो इसमें थोड़ा से बूंदे पानी की भी डाल सकते हैं। वैसे पानी डालने की इसमें ज़रूरत नहीं होती, अगर ज़रूरत पड़े तो इसमें डाल सकते हैं। तो थोड़ा सा इसमें पानी डाल देते हैं, बिल्कुल ही थोड़ा सा, बस।
और इसके ऊपर छोड़ देते। अब इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं इसके अंदर। अभी देखिए हमने जो सारी सामग्री था, गुड़, अनार का छिलका, छोटी पीपल, काली मिर्च, यवकसार, उनका सारे को मिला करके इस प्रकार से देखिए ये बना दिया है, एक जान कर दिया है। अभी बारी है जो हमारा झाड़ी वाला छोटा छोटा बेर होता है ना, आपने मार्केट में देखे होंगे, उस बेर के जितनी इस प्रकार से गोल गोल गोलियां बना देनी है। मैं आपको बनाकर दिखा देता हूँ। ये देखिए छोटी छोटी गोलियां बना देनी है इस प्रकार से। बड़ी ही आसानी से गोलियां बन जाएगी। अभी देखना इस प्रकार से आपको छोटी छोटी बेर के समान गोलियां बना लेनी है और बना करके 12-13 घंटे के लिए इसको छोड़ देना। थोड़ी सी गोली टाइट हो जाएगी, बस आपकी मेडिसिन तैयार है। किसी को भी खांसी रहती है, चाहे छोटे बच्चे को खांसी रहती हो या फिर बुजुर्ग को रहती हो, जो नौजवान युवा साथी को रहती हो, तो करना क्या, जब भी खांसी आए तो एक गोली मुंह में लेकर के इसको चूसना है। ठीक है, चूसते चूस के आपकी खांसी खत्म हो जाएगी। लगातार अगर किसी को पुरानी खांसी रहती है, सूखी खांसी, काली खांसी हो गई हो, तो वो हफ्ते 10 दिन तक लगातार इसको चूसते रहें। सुबह शाम दोपहर 3 टाइम इसको ले सकते हैं। बहुत ही अच्छा इफेक्टिव फार्मूला मैंने आपको बताया है। इस फार्मूले को प्रयोग करके आप अपनी खांसी को जड़ से खत्म कर सकते हो। और ये फार्मूला बिल्कुल घर पर बनेगा और बिल्कुल सस्ता है और इफेक्टिव 100% है। ठीक है दोस्तों, तो आप इस फार्मूले को अपनाइए और अपनी खांसी को हमेशा हमेशा के लिए जड़ से ठीक कीजिए, वो भी बिना किसी साइड इफेक्ट के। तो दोस्तों फार्मूला कैसा लगा? अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और हमारे चैनल हेलो उपचार को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि हम यहाँ पर स्वास्थ्य संबंधित वीडियो अपलोड करते रहते हैं। नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।